हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैंने एक हीटर ख़रीदा था लगभग 2 हफ्ते पहले अमेज़न से मंगाया था। वो अभी आ रहा है, पता नहीं क्यों लेट कर दिया। तो देखते हैं, एक छोटा सा हीटर है, तो खोल के देखते हैं कैसा है और मैं रिव्यू भी करके दिखाऊंगा। तो मैं करता हूँ। तो ये रहा हीटर, छोटा सा हीटर। इसका नाम है द वॉल आउटलेट स्पेस हीटर। इसको हम वॉल पे टंगा के भी हीटर का आनंद ले सकते हैं। इतना सा है ये, देखिए। अब मैं आप लोग को अच्छे से दिखाता हूँ। यह है हीटर। इसका जो आउटर ये कवरिंग है, ये है। इसका नाम है द वॉल आउटलेट स्पेस हीटर। इसको कैसे चलाते हैं? प्लग डायरेक्टली इनटू वाटर वॉल एंड एडजस्टेबल थर्मोस्टल। क्या था? ये है। तो देखते हैं इसको कैसे चलाते हैं। ऑन ऑफ करने का स्विच इधर है और यहाँ से स्पीड भी हम एडजस्ट कर सकते हैं और ये टाइम भी हम सेट कर सकते हैं। ये प्लस माइनस इंटेंसिटी हम लोग गड़बड़ कर सकते हैं शायद। तो देखने में तो अच्छा ही है। देखते हैं अब इसको हम लोग यूज़ करके देखेंगे कैसा है। तो ये रहा मेरा मल्टीप्लग। अब इसको यूज़ करके देखने वाले हैं हम लोग। इसको पहले ऑफ रखते हैं। ऑन कर दिया तो हीट देने लगा। हाँ, अभी से हीट देने तो लग रहा। तो भाई लोग, किन किन को ऐसा करना मज़ा आता है कमेंट में लिख के बताइएगा। तो हम लोग थोड़ी देर वेट करेंगे जब तक ये अच्छे से हीट हो जाए। अब ये 25 दिखा रहा है। ये 25 का मतलब क्या है? इंटेंसिटी होगा। हाँ, 26, 27। हाँ, हीट तो अच्छा दे रहा है। तो स्पीड से क्या होगा? HH27 टाइमर 1 मिनट है कि 1 घंटा होगा शायद। 1 घंटा, 2 घंटा, 4 घंटा यही होगा शायद। यहाँ से हम टाइम एडजस्ट कर सकते हैं, स्पीड एडजस्ट कर सकते हैं। और दोस्तों, मैं इसका प्राइस का बात कर लेता हूँ। ये मुझको 599 रुपये में मिला था। ओवरऑल इसको मुझे देना पड़ा था डिलीवरी चार्ज को इंक्लूड करके लगभग ज़्यादा नहीं, वो 618 में हो गया था। तो दोस्त लोग, कैसा लग रहा है आपको? तो कमेंट करके बताइएगा। तो इस वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूँ। और वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिएगा। ऐसा ही नया इंस्ट्रूमेंट ये गैजेट लेके आऊँगा।